Hello students, today we are going to look for class 8 revision chapter number 1 and 2. Chapter number 1 is rational numbers and chapter number 2 is linear equation in one variable. So this is about class 8 chapter number 1 and 2 revision. I have taken some of the important questions from chapter number 1 and 2 which can be asked in your examinations. So let us look for question number 1. The equation is given here, 5x plus 9 is equal to 5 plus 3x. You have to find out the value of x. So see, 5 minus 3x is equal to, see what we can do is, we can take the terms of x together. 5x minus 3x is equal to 5 plus 9 will go this side. It will become minus 9. 5x minus 3x is what? It is 2x and 5 minus 9 is minus 4. Hence, x is equal to minus 4 upon 2, that will be minus 2. So, the value of x is minus 2. Next question, 7x plus 5 is equal to 3 into bracket 9x minus 1 plus 9. Now, in this, aap 3 ko 9x or 1 dono se multiply karoge. So, you will get 27x minus 3 plus 9. 7x minus 27x. Now this is plus 27x, this will go to this side and plus 5 will go to this side, so it will become minus 5. So aapka aa jayega minus 20x is equal to minus 3 and minus 5, that will be minus 8 plus 9. Hence minus 20x is equal to 1, so x is equal to 1 upon minus 20 is your correct answer. Next question, 7y plus 4 अपॉन y प्लस 2 इज इक्वल टू माइनस 4 अपॉन 3. यहाँ पे आपको क्या करना है, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करना है. 3 मल्टीप्लाई 7y प्लस 4 इज इक्वल टू माइनस 4 इनटू ब्रैकेट y प्लस 2. देन यू जस्ट हैव टू डू द अप्लाई द डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी. ओके, माइनस 3 का मल्टीप्लिकेशन 7y प्लस 4 के साथ करेंगे और माइनस 4 का मल्टीप्लिकेशन हम y और 2 दोनों के साथ करेंगे. सो इस तरीके से अगर आप करेंगे तो आपको मिलेगा 21y प्लस 12 माइनस 4y प्लस माइनस माइनस एंड माइनस 8. सो 21y प्लस 4y इज इक्वल टू माइनस 8. दिस 12 विल गो हियर एंड इट विल बिकम माइनस 12. 21y प्लस 4y इज 25y इज इक्वल टू माइनस 20. Hence, 5 is equal to minus 20 upon 25, that is minus 4 upon 5. So, your final answer is minus 4 upon y, minus 4 upon 5 is the value of y. Next question, 2x minus 3 is equal to x plus 2. Take the terms of x together. जब भी आपको इस तरह का equation दिया हो, वहाँ पे आप constants को एक side में ले लो और x की terms को एक side में ले लो. Then you will be able to find out the value of x easily. तो यहाँ पे हम plus x को इस तरफ ले लेंगे, minus 3 को इस तरफ लेंगे. Minus 3 will become plus 2 and plus x will become minus x. 2x minus x is equal to x and 2 plus 3 is 5. So the value of x is 5. Next question, reciprocal of 10 is 1 upon 10. Reciprocal means what? आपको 10 दिया है, इसको हम 10 upon 1 लिख सकते हैं. तो आपको reciprocal का मतलब हो गया, जो numerator है उसे denominator बना दो और जो denominator है उसे numerator बना दो. So 10 upon 1 का हो जाएगा 1 upon 10. Next question, multiplicative inverse of 6 is dash. Multiplicative inverse मतलब आपका इसमें aim होना चाहिए कि आपका जो आंसर है वो 1 आना चाहिए. तो आप 6 के साथ क्या मल्टीप्लाई करोगे तो आपका आंसर 1 आ जाए, दैट इज 1 अपॉन 6. इसको ही हम बोलते हैं 6 का मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स 1 अपॉन 6. सो आपका आंसर हो जाएगा 1 अपॉन 6. मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स ऑफ माइनस 8. अब माइनस 8 के साथ आप क्या मल्टीप्लाई करोगे तो आपको माइनस तो आपको 1 मिल जाए. तो वो आप क्या करोगे, 1 अपॉन माइनस 8. माइनस 8 माइनस 8 कैंसल एंड यू विल गेट द आंसर 1. सो मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स ऑफ माइनस 8 विल बी माइनस 1 अपॉन 8. देन नेक्स्ट इज व्हाट, एडिटिव इनवर्स ऑफ 9. एडिटिव इनवर्स में आपका एम होना चाहिए कि आपका आंसर 0 आना चाहिए. तो 9 के साथ आप ऐसा क्या प्लस करोगे तो आपका आंसर 0 आ जाए. ऑब्वियसली आप माइनस 9 प्लस करोगे तब आपका आंसर 0 आ जाएगा. सो 9 का एडिटिव इनवर्स आपका हो जाएगा माइनस 9.
The difference between the two whole numbers is 66. The ratio of two numbers is 2:5. What are the two numbers? Okay, see, this is the ninth question. यहाँ पे आपको बोला गया है कि जब जो डिफरेंस है दो होल नंबर्स का वो 66 है और उन दोनों का रेशियो आपको गिवन है 2:5, तो वो दो नंबर्स कौन से होंगे. ठीक है, तो अभी हम लोग ऐसे अज्यूम कर लेते हैं, लेट द नंबर्स बी 2x एंड 5x, दोनों का डिफरेंस. तो हम लिखेंगे 5x - 2x = 66. ये तो गिवन है आपको. 5x - 2x कितना हो जाएगा, 3x = 66. सो x = 66/3, दैट इज 22. तो आपका x का वैल्यू आ जाएगा 22. अब आपके नंबर्स क्या हो जाएंगे, 2 × 22 दैट इज 44 एंड 5 × 22 दैट इज 110. सो लाइक दिस यू हैव टू सॉल्व द क्वेश्चन. जब भी आपको रेशियो दिया है आप उसके पीछे x अज्यूम कर लो और उन नंबर्स को अज्यूम करके आप अपना सम कर सकते हो आसानी से. नेक्स्ट वन, सॉल्व x + 1/2x + 3 = 3/8. इधर आपको क्या करना है, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करना है. सो 8 × x + 1 = 3 × 2x + 3. देन 8 का मल्टीप्लिकेशन x के साथ एंड 8 का मल्टीप्लिकेशन 1 के साथ. 8x + 8 = 3 × 2 = 6x + 3 × 3 = 9. इट विल बी लाइक दिस. सो 8x - 6x, ये प्लस 6x इधर जाएगा. 8x - 6x प्लस 8 इस तरफ जाएगा तो -8 हो जाएगा. 8x - 6x इज 2x = 9 - 1. x = ½ विल बी योर करेक्ट आंसर. नेक्स्ट वन, नेक्स्ट क्वेश्चन. आई हैव अ टोटल ऑफ 300 रुपीज कॉइन्स of denomination of 1, 2 and 5. The numbers of rupees coins is 3 times, is 3 times the number of 5 rupee coins. Okay, यहाँ पे हम एक correction कर लेंगे. यहाँ पे 2 है. Okay, here you do the correction. The number of 2 rupee coin is 3 times the number of 5 rupee coin. ओके, ये स्टेटमेंट यहाँ पे करेक्शन हो जाएगा. सो यहाँ पे आपसे बोल रहे हैं कि जो टोटल कॉइन्स हैं, टोटल कॉइन्स इज ₹300 एंड उनका डिनोमिनेशन आपको दे दिया है 1, 2 and 5. द नंबर ऑफ 2 rupee coin इज 3 times द नंबर ऑफ 5 rupee coins एंड द टोटल कॉइन्स इज 160. टोटल कॉइन्स भी आपको दे दिए हैं. हाउ मेनी कॉइन्स ऑफ ईच डिनोमिनेशन आर विथ मी. तो ये जो 1, 2 और 5 हैं इनके आपको नंबर्स बताने हैं कि ये कितने कितने कॉइन्स हैं आपके पास 1, 2, 5 के. नाउ देखो, टोटल सम आपका, टोटल सम ऑफ मनी आपको दे दिया है कि 300 रुपीज़ है. किस तरीके से करेंगे हम इस क्वेश्चन को, लेट द नंबर ऑफ कॉइन्स ऑफ रुपीज़ 5 बी एक्स. हमने अज्यूम कर लिया कि 5 रुपीज के हमारे पास एक्स कॉइन्स हैं, 1 रुपीज़ के एंड रुपीज़ 1 बी 160 - x + 3x, दैट इज 160 - 4x. ऐसा क्यों किया हमने, क्योंकि 2 रुपी के जो कॉइन है वो 3 times 5 rupee coin है. तो 5 रुपी के अगर x हैं तो 2 रुपी के 3 times x हो जाएंगे, बिकॉज 5 rupees के बोला है ना, इसीलिए 3x हो गया. और 1 rupees के क्या हो जाएगा, टोटल कॉइन्स में से आप 5 rupee coins और 2 rupee coins को माइनस कर दो, तो ये 5 rupee हो गए और ये 2 rupee हो गए. इसका मतलब 1 rupee coin कितने हो गए, 160 - 4x. देन अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन आपसे क्या कहा गया है, 5 × x + 2 × 3x + 160 - 4x = 300. दिस इज़ द अमाउंट. ठीक है, आप यहाँ पे क्या कर रहे हो, कॉइन्स का मल्टीप्लिकेशन उसकी वैल्यू के साथ कर रहे हो. वैल्यू, यू कैन राइट लाइक दिस, वैल्यू मल्टीप्लाई नंबर ऑफ कॉइन्स, और इसको आप डिनोमिनेशन भी बोल सकते हो, इज इक्वल टू अमाउंट. ये आपको अमाउंट देगा. तो वैल्यू आप लिख रहे हो, यानी 5 rupee coins कितने हैं, x हैं, 2 rupee के coins कितने हैं, 3x हैं, 1 rupee के coins कितने हैं, 160 - 4x हैं. इन सबका अमाउंट मिलाकर कितना हो रहा है, 300 हो रहा है. सो लेट अस सॉल्व दिस इक्वेशन, 5x + 6x + 160 - 4x = 300. देन कलेक्ट द टर्म्स ऑफ x.
5 plus 6 11x minus 4x plus 160 is equal to 300. Then 11x minus 4x is 7x plus 160 is equal to 300. हमें x का वैल्यू फाइंड आउट करना है. 7x is equal to 300 plus 160 will go there. It will become minus 160. Hence 7x is equal to 140 and x will be what? 140 divided by 7, that is 20. सो आपको 5 रुपी कॉइन्स मिल गए. 5 रुपी के जो कॉइन्स हैं वो कितने हैं? 20 हैं. और 2 रुपी के जो कॉइन्स हैं वो क्या हैं? 3 times 5 रुपी कॉइन्स हैं. तो कितने हो जाएंगे? 3 multiply 20, दैट इज 60. एंड 1 रुपीज़ के कितने हो जाएंगे? 160 minus 4x. इट मीन्स 160 minus 4 multiply x. 160 x का वैल्यू 20 था. 160 minus 80, दैट इज 80. So your answer will be 80 for 1 rupee coins. This is how you have to solve the question. Next one, find the rational numbers which are less than 3. Less than 3 के आपको 5 rational numbers लिखने हैं. तो 1 हो गया, 2, 0.5, minus 1, minus 2. और भी आप लिख सकते हो, कुछ भी लिख सकते हो. माइनस के यहाँ पे सारे नंबर्स आप डाल सकते हो. माइनस 3 हो गया, माइनस 4 हो गया, माइनस 5, एनी 5 रेशनल नंबर्स यू हैव टू राइट. दैट इज़ योर रैंडम चॉइस. मैंने यहाँ पे ये वाले मेंशन करें, यू कैन मेंशन समथिंग एल्स ऑल्सो. सो देयर कैन बी डिफरेंट आंसर्स फॉर दिस क्वेश्चन. नेक्स्ट वन, फाइंड 5 रेशनल नंबर्स बिटवीन 1/4 एंड 1/5. दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन. इट इज़ मोस्टली आस्क्ड इन द एग्जाम. सी, रेशनल नंबर्स निकालने हैं. 5 रेशनल नंबर्स 1/4 एंड 1/5. कभी कभी अगर जब हमें ये सम क्वेश्चन नहीं समझ में आता है तो ये क्वेश्चन बहुत डिफिकल्ट बन जाता है. लेकिन अगर आपको आपने एक बार इसकी मेथड सीख ली तो इट विल बी वेरी इजी फॉर यू. एंड द सेम प्रोसीजर यू हैव टू डू फॉर द अदर क्वेश्चंस आल्सो व्हेन दे आर आस्किंग द रेशनल नंबर्स बिटवीन एनी 2 रेशनल नंबर गिवन. सो फर्स्ट ऑफ ऑल इसका स्टेप नंबर 1 क्या रहेगा? आपके जो भी डिनोमिनेटर्स दिए हैं उसका एलसीएम निकालेंगे. तो एलसीएम कितना आ गया? 4/4 and 5 का 20. देन आपको इसका जो ये डिनोमिनेटर है ये सेम बनाना है, तभी तो आप दोनों के बीच के रेशनल नंबर्स निकाल सकते हो, 5 रेशनल नंबर्स. तो हमने लिखा कि हमारा जो अब एलसीएम है वही आपका क्या बनना चाहिए? डिनोमिनेटर बनना चाहिए. सो 1/4 and 1/5. ओके, 1/4 यानी 4 को आप किससे मल्टीप्लाई करोगे तो आपको 20 मिलेगा. 4 5 20. नीचे हम जिससे मल्टीप्लाई कर रहे हैं ऊपर भी हम उसी नंबर से मल्टीप्लाई करेंगे तो यू विल गेट 5/20. 1 5 5 and 4 5 20. सिमिलरली 5 को हम किससे मल्टीप्लाई करेंगे ताकि हमें 20 मिल जाए? द सेम नंबर यू हैव टू मल्टीप्लाई इन द न्यूमरेटर. सो 1 multiply 4 इज इक्वल टू 4 एंड 5 multiply 4 इज 20. सो द फ्रैक्शन बिकम्स, सो द रेशनल नंबर बिकम्स वॉट? 4/20. नाउ 5, अब देखो हमें क्या करना है. अब हम देखेंगे इसमें हमारा जो फ्रैक्शन बन गया वो 5/20 बन गया और 4/20 बन गया. इन दोनों के बीच में आपको देखना है कि कोई रेशनल नंबर आ रहा है. इन दोनों के बीच में कोई भी रेशनल नंबर इट इज़ नॉट कमिंग. 4 और 5 के बीच में कोई गैप ही नहीं है. इसका मतलब आपको क्या करना पड़ेगा? ये जो डिनोमिनेटर है ना, इसको इसके मल्टीपल्स लेने पड़ेंगे. ठीक है, तो इसके मल्टीपल्स आप लेके देखो. हम 21 ज़ा 20, 22 ज़ा 40 लेके देखते हैं. तो 22 ज़ा 40 एंड 5 2 ज़ा 10, 10/40. एंड हियर ऑल्सो 22 ज़ा 40 एंड 4 2 ज़ा 8. नाउ हमारा जो रेशनल नंबर्स बन गए वो बन गए 10/40 एंड 8/40. लेकिन इसके बीच में, इन दोनों के बीच में तो एक ही रेशनल नंबर आ रहा है, दैट इज़ 9/40. हमें 5 रेशनल नंबर्स चाहिए. इसका मतलब आपको जो इसका डिनोमिनेटर है वो और भी बड़ा लेना पड़ेगा, यानी 20 का और भी बड़ा मल्टीपल. सो 20 10 ज़ा 200, 5 10 ज़ा 50 एंड 20 10 ज़ा 200, 4 10 ज़ा 40. सो 40 एंड 50 के बीच में हमारे यहाँ पे 9 रेशनल नंबर्स आ जाएंगे. सो लाइक दिस आपको अपने डिनोमिनेटर्स चूज़ करने हैं कि आप क्या डिनोमिनेटर्स रखोगे ताकि आपके जो रेशनल नंबर्स हैं वो, दो नए रेशनल नंबर जब बनते हैं तो उसके बीच में आपके जितने रेशनल नंबर्स पूछे गए हैं क्या वो आ रहे हैं. अगर नहीं आते हैं तो आपको एलसीएम में जो भी आपका नंबर आया है उसका प्रॉपर आपको मल्टीपल लेना है और उस हिसाब से फिर आपको बिग डिनोमिनेटर्स क्रिएट करने हैं एंड देन यू विल बी गेटिंग द मिडल रेशनल नंबर्स. सो फाइनली हमें यहाँ पे 9 रेशनल नंबर मिल रहे हैं इन दोनों के बीच में.
50 अपॉन 200 एंड 40 अपॉन 200, आप कोई भी नाइन में से कोई भी फाइव रेशनल नंबर्स आप मेंशन कर सकते हो. सो हो जाएगा 41 अपॉन 200, 42 अपॉन 200, 43 अपॉन 200, 44 अपॉन 200, 45 अपॉन 200 एंड सो ऑन. सो दिस इज हाउ यू हैव टू राइट एनी फाइव रेशनल नंबर्स. कोई भी फाइव आपको लिखने हैं, आप 46 अपॉन 200 भी लिख सकते हो, 47 अपॉन 200, 48 अपॉन 200, 49 अपॉन 200, बट 50 अपॉन 200 यू कैन नॉट राइट बिकॉज वहाँ पे तो आपकी लिमिट आ जाती है इसीलिए. ओके, सो दिस वॉज ऑल अबाउट फॉर द रिविजन ऑफ चैप्टर नंबर 1 and 2. आई होप एवरीबडी understood this video properly. If you have any queries, you can comment me in the comment section. Else, share this video among your friends and subscribe my channel for more such videos. Thanks for watching.